दोस्तों, शिकारी खरगोश को मारने के लिए आता है। सारे खरगोश भाग जाते हैं। एक खरगोश पहाड़ी पर जाकर छिप जाता है। तभी शिकार करने के लिए वहां पहुंच जाता है और वह डरकर नीचे कूद जाता है। तभी वन विभाग वाले पुलिस उसे शिकारी को पकड़ ले जाते हैं और वह खरगोश मरा नहीं रहता है, पानी में गिरा रहता है। तभी वह वहां पर हिरण का बच्चा आता है और उसको उठाकर एक सुरक्षित जगह पर ले जाता है और उसको गाजर भी खिला है। फिर दोनों आराम से रह रहे होते हैं। तभी एक भेड़िया उनको करने के लिए दौड़ता है। फिर दोनों ने दिमाग लगाकर बड़े पत्थर दोनों मिलकर उसकी तरफ छोड़ देते हैं और भेड़िया मर जाता है। फिर वह दोनों आराम से रहने लगते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।